ये जो सामने दिखाई दे रहा है करौंदा के पौधा है। ये पुराने से पुराने खांसी को जड़ से समाप्त करता है। अगर दवाई गोली काम नहीं कर रहा है, बहुत दिनों से खांसी ठीक नहीं हो रहा है, तो इनका जो पत्तियां हैं ये तो 10-15 पत्ती ले लें और शहद के साथ पेस्ट बना लें। पेस्ट बना के उसको सेवन करना है, पीना है, सुबह खाली पेट और शाम खाली पेट। इसका नियम 15 दिन तक है। नियम के अनुसार चलेंगे, परहेज साथ में रहेगा तो जड़ से समाप्त होगा। कहते हैं बार बार खांसी आना टीबी की लक्षण माना जाता है। अगर टीबी नहीं हुआ है तो ये पत्तियां का काढ़ा बना के पीने से जड़ से समाप्त हो जाएगा, चाहे काहे ना वो 5 साल 10 साल का हो। इसको मैं बहुत आजमाया हूँ और कई मरीज ठीक हुए हैं। तो इसका सेवन करिए, परहेज करिए। परहेज इसका क्या है, नशा बिल्कुल नहीं करना है। दारू, गांजा, बीड़ी, रसरी, तेल मसाला, इसका परहेज रहेगा तो 3 दिन में रिपोर्ट आपको मिल जाएगा।